सॉरी, गैर मुस्लिमों का खाना क्या हम खा सकते हैं? मैं एक फैक्ट्री में काम करता हूँ जिसमें गैर मुस्लिम भाई भी हैं, और कभी कभी खाना पीना भी, चाय वगैरह भी सबका एक साथ होता है, जो कि गैर मुस्लिम भाइयों की तरफ से होता है। इस बारे में क्या हुक्म है? मोहम्मद मुस्तकीम राजस्थान खा सकते हैं गैर मुस्लिम के हाथ का पका हुआ खाना? अलबत्ता अगर आप गैर मुस्लिम कंट्री में और गैर मुस्लिम गोश्त पका के लाता है तो फिर आपके लिए हराम हराम है वो, जब तक कि ये साबित ना हो जाए कि ये गोश्त किसी यानी मुसलमान ने ज़बह किया हलाल तरीके से। तो गोश्त में आप एहतियात करें, बाकी चीज़ें आप खा सकते हैं, उसमें कोई हर्ज नहीं है।